भाग के हाँ भागना सीखो। चलो और दौड़ो तेज। इनके साथ कौन है? आप है? कल में हमने क्या हालत है तुम बताओ ईमानदारी से। परेशानी थी, दिक्कत थी ज्यादा, दिक्कत थी, परेशानी थी, दिक्कत थी। इनकी जिंदगी खराब ही जैसे खत्म ही जिंदगी। कितना पैसा उठा लिया इन्होंने? काफी उड़ गया थी पीछे। एक आइडिया अभी इनसे पूछो। अब कितना बैठ पा रहे हो? आज बैठ के दिखाओ। बस सीधे ऐसे ऐसे बैठ के दिखाओ, जैसे ऐसे बैठ के दिखाओ। अब तो बैठ जा रहे हो नीचे वाले सीट में। हाँ ये तो अर्थराइज है ना, गठिया पूरे बॉडी में। देखो ये रही, मैं दिखाऊं तुम्हें गठिया ये रही, ये समझिए, ये कंडीशन है तुम्हारी। ये ठीक है, ये सब सही हो जाएगी। ये घुटने ठीक हो गए तो ये सब ठीक होगी। तो ये घुटने पूरे थोड़ी जॉइंट हो जाएंगे। आपको शायद 2 दिन हो गए, 3 दिन हो गए? 3 दिन हो गया। ठीक है, अगर एक दिन और ज्यादा रुकना चाहो तो रुक सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है। टिकट नहीं कराया, टिकट करा लिया तो कोई बात नहीं है। ठीक है, बस ये कि तुम्हारी मौत के मिलने से लौट गए, तुम्हारी क्या से जिंदगी खत्म ही है, जवानी सब बेकार। जैसे ये सेहत थी ना, सूख के लकड़ी हो जाती। ठीक है, क्या हमने इन्हें इलाज दिया 3 दिन, वो भी गठिया का। इनसे हम बाद में पूछेंगे। क्या आप खुश हैं? हाँ जी, हम खुश हैं। तो इसका इलाज डॉक्टर ने तो मना कर दिया होगा, तुम दवा खाते रहो। दवा खाते रहो मतलब दवाई दे रहे थे, मतलब कितना पैसा खर्च कर लिया होगा एक आईडी से? बहुत पैसा खर्च हुआ। अब सीने में दर्द तो नहीं आ रहा है? यहाँ पे दर्द था, अब नहीं है, बस तो खुश रहो। ठीक है।